भाई जी गल है कि वछड़ा फार्म है ना, ये तो इस तरह हो गया भी जिमें एक रोटी पक्की पकाई तो तुहानू पाटे रखते बैठे ने, जिस दिल किया उस चाह तो खा लीए। इनका है कि सैलज कोल पे होवे ते ये पक्की पकाई रोटी है, साल थोड़े को सैलज खराब नहीं होंदा, उन्होंने अच्छी तरह लिंब ते संभाल लो ते 2 टोकरियां चाहो तो गत्तो ते आराम नाल आदि इनकम कमाओ ते मौजां मारो। असी उस तो अगे जो फलाक कढ़िया है वो 60 जानवरों का से ते रेट घट होने की वजह तो भी उसके बावजूद भी सानू 12 लाख रुपया जड़ा है ना वो अल्लाह ने दे दिता से।